बोट कंपनी ने टारगेट रखा था कि साल 2024 तक वे 1000 करोड़ के रेवेन्यू का आंकड़ा पार कर लेंगे, लेकिन कंपनी ने ये टारगेट साल 2021 में ही पूरा कर लिया। पिछले साल बोट कंपनी ने करीब 1500 करोड़ रुपयों से अधिक की कमाई की। आज स्पीकर और ईयरफोन्स के इंडियन मार्केट पर बोट कंपनी का 27% से अधिक का कब्जा हो गया है। लेकिन आखिर कैसे बोट कंपनी ने इतने कम समय में सोनी, JBL और बोस जैसे कॉम्पिटिटर्स को पीछे छोड़ दिया? एक कमरे से जिस कंपनी की शुरुआत की गई थी, कैसे वो आज करोड़ों की कंपनी बन गई? कैसे 200 से अधिक मार्केट प्लेयर्स के बीच बोट कंपनी ने अपनी अलग पहचान बना ली? जानेंगे आज की वीडियो में, बस आप बने रहिए हमारे साथ वीडियो के एंड तक। बोट कंपनी के CEO और फाउंडर अमन गुप्ता है, जो दिल्ली के रहने वाले हैं। सन 1982 में उनका जन्म हुआ और अपनी स्कूल की पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने पिता के कहने पर CA की पढ़ाई की। अमन गुप्ता साल 2003 में CA बन गए और उस समय उनकी उम्र केवल 20 साल थी। अमन सबसे कम उम्र में CA बनने वाले शख्स बने। CA बनने के बाद उन्होंने KPMG में काम किया और बाद में सिटी बैंक के साथ जुड़े, लेकिन उन्हें समझ में आ गया था कि वे इस काम के लिए नहीं बने। अमन को हमेशा से ही गैजेट्स और इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स की तरफ काफी लगाव रहा। साल 2007 में अमन ने अपने फैमिली का इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस ज्वाइन किया, लेकिन यहाँ भी उन्हें कुछ खास मजा नहीं आया। साल 2010 में अमन ने MBA की पढ़ाई शुरू की और मास्टर्स करने के बाद JBL कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई किया। अमन को कंपनी में नौकरी मिल गई और एक डिस्ट्रीब्यूटर के तौर पर वे काम करने लगे। कुछ ही समय में अमन को प्रोडक्ट मैनेजमेंट टीम में शामिल कर लिया गया, जहां उनसे कहा गया कि वे रिसर्च करें कि मार्केट में कैसे प्रोडक्ट्स की डिमांड है। यहाँ पर अमन ने काफी रिसर्च की और अब उन्हें मार्केट की अच्छी खासी नॉलेज हो गई। साल 2016 में अपने एक दोस्त समीर मेहता के साथ मिलकर अमन ने दिल्ली में बोट कंपनी की नींव रखी, लेकिन शुरुआत में उन्हें अपने प्रोडक्ट बेचने नहीं आए। अमन ने देखा कि मार्केट में अभी तक जितने भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स जैसे कि चार्जर्स, स्पीकर्स और ईयरफोन है, वो सभी या तो बहुत महंगे हैं या फिर घटिया क्वालिटी के हैं। अमन ने ऐसे प्रोडक्ट्स बनाए जो रीजनेबल भी हो और उनकी क्वालिटी भी दमदार हो। अमन ने सबसे पहले एप्पल का चार्जर बनाया, जो कुछ ही समय में Amazon का बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट बन गया। इसके बाद बोट कंपनी ने स्पीकर और ईयरफोन्स बनाने की शुरुआत की। बहुत से लोगों ने अमन से कहा कि मार्केट में 200 से अधिक कंपनियां ये प्रोडक्ट्स बेच रही हैं। ऐसी कंपनियां रोज खुलती हैं और रोज बंद होती है, लेकिन अमन ने ऐसे नेगेटिव कमेंट्स की ओर ध्यान ही नहीं दिया। अमन अपनी कंपनी को एक्सपेंड करना चाहते थे, जिसके लिए उन्हें फंड की जरूरत थी। साल 2018 में फायरसाइड वेंचर्स के ऑनर कंवलजीत सिंह ने करीब 60 करोड़ रुपयों की फंडिंग बोट कंपनी को दी। उन्हें अमन और समीर का आइडिया काफी पसंद आया। असल में बोट कंपनी की स्ट्रेटेजी काफी दमदार थी। कंपनी ने यूथ को टारगेट करना शुरू किया। बोट कंपनी के प्रोडक्ट्स काफी स्टाइलिश थे, जिसे युवाओं ने काफी पसंद किया। साथ ही उनके प्रोडक्ट्स की क्वालिटी अच्छी थी और वे लॉन्ग लास्टिंग भी थे। JBL और बोस जैसी कंपनियां जो प्रोडक्ट्स 3 से 7 हजार रुपए में बेच रहे थे, वही प्रोडक्ट्स बोट कंपनी ने 1000 रुपए में बेचना शुरू कर दिया। इनफैक्ट लोगों को बोट कंपनी की क्वालिटी विदेशी कंपनियों के प्रोडक्ट से भी अच्छी लगी। अमन जानते थे कि इंडियंस को बेस काफी पसंद है, इसीलिए उन्होंने अपने प्रोडक्ट्स में बेस की ओर काफी ध्यान दिया। साल 2018 में बोट कंपनी ने 108 करोड़ रुपयों का रेवेन्यू जनरेट किया, लेकिन अमन गुप्ता का लक्ष्य इससे कहीं बड़ा था। चार्जर के साथ साथ बोट कंपनी ने नेक बैंड, ईयरफोन, ईयरबड्स और ब्लूटूथ स्पीकर जैसे प्रोडक्ट्स भी बेचने शुरू कर दिए। Amazon और फ्लिपकार्ट पर बोट कंपनी के प्रोडक्ट्स लोगों ने जमकर खरीदे। इसी बीच अमेरिकन कंपनी वारबर्ग पिनकस से भी अमन और समीर को फंडिंग मिली। अमन ने कई सेलिब्रिटीज से कंपनी का प्रमोशन कराया। जैकलीन फर्नांडिस, कियारा आडवाणी और कार्तिक आर्यन जैसे यंग एक्टर्स ने बोट का प्रमोशन किया, तो यूथ और ज्यादा अट्रैक्ट हुए। अमन को क्रिकेट से भी काफी लगाव था, इसीलिए उन्होंने KL राहुल, शिखर धवन, ऋषभ पंत, जसप्रीत बुमराह और श्रेयस अय्यर जैसे प्लेयर्स से भी बोट की प्रमोशन करवाई। बोट कंपनी का कनेक्शन म्यूजिक से था, इसीलिए नेहा कक्कड़ और दिलजीत दोसांझ को बोट कंपनी ने अपना साथ मिलाया और इनसे अपनी कंपनी का प्रमोशन कराया। बोट कंपनी ने कभी भी अपने प्रोडक्ट्स को एक इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट की तरह नहीं बेचा, बल्कि कंपनी ने लोगों को ये दिखाया कि उनकी कंपनी एक लाइफस्टाइल ब्रांड है और उनका प्रोडक्ट एक फैशन प्रोडक्ट है। इसी दौरान कंपनी ने लैक्मे फैशन वीक की मॉडल्स को भी बोट के प्रोडक्ट्स पहनाए और उनसे रैंप वॉक कराए। बोट कंपनी ने हमेशा वैरायटी की ओर ध्यान दिया। न्यूज़पेपर और टीवी के बजाय सोशल मीडिया को एडवर्टाइजिंग के लिए चुना। 2020 में बोट कंपनी ने 500 करोड़ का बिजनेस किया और 2021 में यह आंकड़ा बढ़कर 1500 करोड़ तक पहुंच गया। आज बोट कंपनी हर रोज 8 से 10 हजार प्रोडक्ट्स सेल करती है। कंपनी के CEO अमन गुप्ता कहते हैं कि वो इलेक्ट्रॉनिक्स की दुनिया के ज़ारा है। इस तरह की स्ट्रेटेजी के साथ बोट लोगों का पसंदीदा ब्रांड बन चुका है। अगर आप भी कोई नया स्टार्टअप करना चाहते हैं तो बोट कंपनी से काफी कुछ सीख सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।